अब मैं बर्तन आपको दिखा दूं, ये वाला इस तरह का बर्तन लेना है। इस तरह का जो पॉलिश वाला बर्तन है ना, वो नहीं आपने लेना। और ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी जबरदस्त जो है ना हमारी तंदूरी मसाला चाय माशाल्लाह बन के तैयार हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, विलेज हांडी रोटी यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद। आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नई और बहुत ही फेमस मसाला तंदूरी चाय की रेसिपी के साथ। ठंड के दिनों में अगर बिना किसी ढाबे पे जाए ये मज़ेदार सी मट्टी की खुशबू वाली चाय पीने को मिल जाए तो क्या ही बात है। आज इसकी बहुत ही आसान सी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसका मसाला बनाना बताऊंगी जिसको बना के आप महीनों स्टोर करके इस्तेमाल कर सकेंगे। जब भी चाय पीने को दिल करेगा आप मिनटों में बना के तैयार कर लेंगे। और ये वाली जो चाय है ना, ये ना सिर्फ आपको मज़ा देगी बल्कि खांसी ज़ुकाम और गला ख़राब में भी फ़ायदा देगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा बिना स्किप किए, ताकि पूरी रेसिपी को फॉलो करते हुए आप मुझसे भी ज़्यादा बेहतरीन ये रेसिपी घर पे तैयार कर सकें। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए चलते हैं, ये मज़ेदार सी चाय बनाना शुरू करते हैं। इस मज़ेदार सी चाय को बनाने के लिए यहाँ पे मेरे पास सौंफ है 1.5 टेबल स्पून और 2 तेज़पात हैं, 10-12 मैंने लौंग लिए हैं और 25 के करीब मेरे पास सब्ज़ इलायची हैं। दालचीनी के ये 2-3 इंच के टुकड़े के बराबर है। और यहाँ पे मैंने लिया सूंठ। ये खुश्क किया हुआ जो है ना अदरक होता है। इस चाय में अदरक ज़रूर जाता है, क्योंकि हम मसाला बना रहे हैं इसलिए मैंने खुश्क वाला लिया है। और यहाँ पे मेरे पास है काली मिर्च है, ये मैंने ली है तकरीबन 15 के करीब हैं और जायफल का छोटा-सा टुकड़ा लिया है। ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये खांसी ज़ुकाम से भी फ़ायदा देंगी और खुशबू भी बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। इन सारी चीज़ों को हमने पीस लेना है। अब क्योंकि यहाँ पे जो सूंठ ली है ना मैंने, ये काफ़ी सख्त होती है, तो इसकी बजाय यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून ले लिया इसका पाउडर। ये सारा कुछ हम डालेंगे एक जार में और ये सारी चीज़ें मैंने रोस्ट की हुई हैं। और इसी के साथ यहाँ मैं इसमें शामिल करूँगी चीनी। ये इसको पीसने में भी हमें फ़ायदा देगी और बाद में भी हमने शामिल करनी है। तो ये मेजरिंग कप के साथ 1 कप मैंने लिया है। ये डाल के सारी चीज़ों का हमने पाउडर बना लेना है। मसाले को मैंने पीस लिया है, अब इसको एक बर्तन में डाल लेंगे। और कुछ और चीज़ें हैं जो मैं इसमें शामिल करूँगी। यहाँ पे सबसे पहले 4 टेबल स्पून मैंने शक्कर ली है। गुड़ भी आप डाल सकते हैं, इससे टेस्ट और भी अच्छा आएगा। और इसी के साथ जो है ना, कुछ जगहों पे तंदूरी चाय में सूखे हुए की बजाय ना डाले जाते हैं फ्रेश वाले गुलाब की पत्तियां। तो यहाँ पे हम क्योंकि इस मसाले को स्टोर करेंगे तो इसलिए हमने खुश्क वाले शामिल किए हैं। और ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त हमारा जो है ना मसाला तंदूरी चाय का मसाला बन के तैयार हो गया माशाल्लाह। बहुत ही खुशबूदार और माशाल्लाह ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार इससे चाय बन के तैयार होगी। अब इसको हम स्टोर करेंगे, उसके लिए यहाँ पे एक जार मैंने लिया है और इसमें पानी नहीं होना चाहिए। इसमें डाल के रूम टेम्परेचर पे रखें, महीनों स्टोर करके इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ख़राब नहीं होगा। मसाला हमारा रेडी हो चुका है, अब हम चाय बनाना शुरू करते हैं। अब इस चाय की जो ख़ास चीज़ है वो है, यहाँ पे कोयले मैंने बना लिए और इसमें हम रखेंगे मिट्टी का बर्तन, ताकि अच्छी तरह से गर्म हो जाए। और इसी के साथ जो है ना वो इसका असल फ्लेवर आता है और मशहूर भी है ये। अब मैं बर्तन आपको दिखा दूँ, ये वाला इस तरह का बर्तन लेना है। इस तरह का जो पॉलिश वाला बर्तन है ना, वो नहीं आपने लेना। इस तरह का बर्तन जो है ना वो उस तरह गर्म भी नहीं होगा और जो मिट्टी का फ्लेवर है वो भी नहीं आएगा, इससे आएगा। इसको हम रख देंगे, जब ये अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो फिर हम चाय बनाना शुरू करेंगे। तसला रखेंगे चूल्हे पे चाय बनाने के लिए और इसमें मेजरिंग कप के साथ 1 कप मैं पानी का डालूंगी और ऊपर से हम कवर कर देंगे ताकि पानी अच्छी तरह से पकना शुरू हो जाए। पानी पकना शुरू हो चुका है। अब इसमें मैं डालूंगी चाय की पत्ती। वो जितनी आप पसंद करते हो उतनी डाल लें, मैं 1 टेबल स्पून डालूंगी। और इसके साथ ही जो मसाला हमने बना के रखा हुआ है ना, ये मैंने 4 टेबल स्पून लिया है। 1 लीटर दूध के हिसाब से मैं बना रही हूँ, तो इसमें इतना जाएगा। बाकी अगर आपको मीठा कम पसंद हो तो उसी हिसाब से आप सेट कर लें, ज़्यादा पसंद हो तो आप और डाल लें। थोड़ा सा हम इसको पकने देंगे। चाय को पकते हुए 2 मिनट तकरीबन हो चुके हैं। अब 1 लीटर दूध है मेरे पास जो मैं इसमें शामिल करूंगी। और अब इसको हम अच्छी तरह से पकाएंगे, कम से कम जो है ना 6-7 मिनट ज़रूर पकाएं।
माशाल्लाह एक साइड पे हमारी मसाला तंदूरी चाय ज़बरदस्ती बन के तैयार हो रही है और दूसरी साइड पे वो बर्तन जिसकी वजह से ये चाय जो है ना वो बहुत ही मशहूर है और ख़ास टेस्ट आता है मिट्टी के बर्तन का। और कलर माशाल्लाह देखें चाय का कितना ज़बरदस्त आया है। चाय माशाल्लाह हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसे मैं नीचे उतार लूँगी और एक बर्तन में हम इसको छान लेंगे। मटका भी माशाल्लाह हमारा रेडी है और चाय भी रेडी है। तो अब इसको हम सर्व करेंगे। और ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त जो है ना हमारी तंदूरी मसाला चाय माशाल्लाह बन के तैयार हुई है। माशाल्लाह इतनी खुशबू आ रही है, बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त बन के तैयार हुई है। और अब इस गर्मा गर्म चाय को हम सर्व करेंगे, वो भी हम मिट्टी के बर्तन में ही इसे सर्व करेंगे। और ये देखिए माशाल्लाह गर्मा गर्म मज़ेदार सी मसाला तंदूरी चाय रेडी है। वो भी ढाबे पे जाने की बजाय आप अपने घर पे बना के इसे पी सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद है आज की ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की हर अच्छी रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। अगली वीडियो तक के लिए विलेज हांडी रोटी की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़।